चाचरिया उप स्वास्थ्य केंद्र की एनएम मनिका लंगड़ा एवं आशा कार्यकर्ता फुंतू चौहान के द्वारा कोरोना वायरस से बचने के लिए स्लोगन लिखा जा रहा है, जिसमें आसपास के सर्दी खांसी के बीमारों के लिए दीवारों पर नारा लिखे गए हैं कि शासन है तैयार, सर्दी खांसी जुकाम होने पर तुरंत कॉल करें 104 नंबर और साबुन या सैनिटाइजर से बार बार हाथ धोए के नारे लिखे जा रहे हैं। चाचरिया से संवाददाता डॉक्टर मोजीलाल चौहान। 3 अप्रैल 2020 को ग्राम पिपल्यागोई में ग्रामवासियों को कोरोना संक्रमण से बचाव हेतु सरपंच कृष्ण कुमार जमरी द्वारा 600 मास्क निःशुल्क वितरण किया गया और घर पर ही रहे सरकार के विश्वव्यापी लॉकडाउन का पालन करे, इस प्रकार सलाह दी गई और ग्राम वार्ड पंच मेंबरों की बैठक आयोजित करके आने अपने वार्ड के लोगों को समझावे और गाँव में बाहर से कोई लोगों को प्रवेश नहीं करने देना है और नहीं हम दूसरे गाँव की और नहीं जाना है, इस प्रकार जानकारी दी गई। मास्क वितरण में सेव द चिल्ड्रन संस्था की संचालित परियोजना ट्रैपडीन कॉटन की सहायता से संचालित संस्था निवसीड भोपाल के सीएम गोकुल जमरी द्वारा मास्क वितरण करने में सहायता किया गया और सोशल डिस्टेंस में रहने व इस महामारी से लड़ने हेतु हम सब सरकार के फैसले का पालन करें और हम सभी घर पर रहे, सुरक्षित रहे, इस प्रकार जानकारी दी गई। पिपल्यागोई से ब्यूरो रिपोर्ट। वहीं धनोरा क्षेत्र के गांव उमरी में सरपंच रमाबाई पति मांगीलाल सोलंकी और सचिव पप्पू खरदेव द्वारा 200 मास्क का वितरण किया गया। गांव के युवाओं ने बताया कि सर हर पंचायत में पंडाया। सचिव ने बताया कि अभी तक कुछ पैसा नहीं आए, 200 मास्क तो घर के पैसे से लाया हुआ और गाँव में बांट रहा हूँ। उमरी से संतोष हवाया की रिपोर्ट। आप मास्क का वितरण कर रहे हैं, हाँ। क्या संदेश देना चाहते हो आप? ये संदेश देना चाहते हैं कि सभी व्यक्ति मास्क लगाए और आपस में 1-1 मीटर की दूरी बना के रहे, ज़्यादा इकट्ठे न होए, परिवार में सब घर के अंदर रहे, बाहर कोई ना अनावश्यक घूमे, अत्यावश्यक कार्य होने पर ही बाहर जाए। और जनता को ये संदेश देना चाहते हैं कि सब दूरी बना के रखें। देश में कोरोना वायरस आने के कारण से अपने को ये करना पड़ता। मास्क वितरण करे जो प्रशासन ने ग्राम पंचायत में जो राशि दी है उसका उपयोग किया है? नहीं, उसका नहीं, अभी नहीं किया है, अभी फंड नहीं आया है। फंड नहीं आया है। और सैनिटाइजर का क्या है? सैनिटाइजर भी अभी अवेलेबल नहीं है। अवेलेबल नहीं, ठीक है। कब तक आ जाएंगे? जैसे आ जाएगा वितरण करवा देंगे। उमरी से संतोष हवाया की रिपोर्ट।